अच्छे से समेटूंगा। अभी तो मैं भी हैवी ड्राइवर हो गया। बहुत मजा आ रहा है। मजा आ रहा है काका, मजा आ रहा है। हाँ भाई, काफी मजा आ रहा है। देखो हमारे पोते कितना मजा आया। थैंक यू काका जी। अरे वाह, खेत तो अच्छे से समतल हो गया, लेकिन थोड़ा सा सूखा लग रहा है। लगता है पानी डालना पड़ेगा।